टेबल फैन असेंबल करते समय सबसे बड़ी गलती लोग कहाँ करते हैं पता है? सिर्फ एक नट गलत टाइट किया और पंखुड़ी हिलने लगती है। नमस्कार दोस्तों, आज हम स्टेप बाय स्टेप टेबल फैन असेंबल करना सीखेंगे। सबसे पहले मोटर के पीछे सेफ्टी कवर लगाया और उसके लॉक प्रेस किए। फिर इनर जाली को सही तरीके से लॉक में बैठाकर ऊपर से चेक नट अच्छी तरह टाइट किया। अब पंखुड़ी को मोटर की शाफ्ट पर फिट किया और ऊपर से इसका नट लगाया। ध्यान रहे, ये नट हमेशा उल्टी दिशा में टाइट होता है। इसके बाद ऊपर वाली जाली लगाई और असेंबली पूरी हो गई। अब प्लग लगाकर चेक किया, फैन स्मूथली चल रहा है, स्विंग और स्पीड दोनों सही काम कर रहे हैं। ऐसी इलेक्ट्रिकल वीडियो देखने के लिए 2 मिनट इलेक्ट्रिकल को फॉलो करें।